हेलो जी, तो आप ये देखिए हमारा छोटा सा जंगल गार्डन या फिर मिनिएचर गार्डन, कुछ भी कह सकते हैं। और बिल्कुल ये ना टोटल वेस्ट से टूटे हुए गमले से मैंने इसको तैयार किया है। इसके अंदर लगाए मैंने टूटे हुए 3 गमले और इस तरह से कुछ अरेंज किए हैं मैंने, देख सकते हैं आप। और इनके अंदर थोड़ी-थोड़ी मैंने मिट्टी डाल के और कुछ ऐसे प्लांट्स लगा दिए हैं जिनकी ग्रोथ जो है ना थोड़ी कम होती है, हल्की होती है। और थोड़ा-सा वो हमारे इसको जंगल का लुक भी दे रहे हैं। और कुछ लगा दिए हैं इसमें हमने एनिमल्स, ताकि भाई जंगल है ना तो एनिमल्स तो होने चाहिए। और ये हमारा फाइनल लुक है जंगल गार्डन का। कैसा लग रहा है आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर